गोविंदा मिसफायर केस में छठी बड़ी खबर। घर में मौजूद सदस्यों का बयान दर्ज करेगी पुलिस। उस वक्त हुआ क्या था, कैसे ये पूरा घटनाक्रम सामने आया, जो चश्मदीद होंगे पुलिस उनसे इन्वेस्टिगेट करेगी। हमारे सहयोगी राकेश लगातार जुड़े हुए हमारे साथ। राकेश, पुलिस लगातार इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ा रही है। गोविंदा का बयान दर्ज होगा और जितने लोग घर पर मौजूद थे उनके भी बयान दर्ज किए जाएंगे, क्योंकि पुलिस जो है इस मामले में जांच करना चाहती है, क्योंकि एक ये पॉश इलाका है जुहू और वहाँ पे कई सारे दूसरे सेलिब्रिटी रहते हैं। सुबह सुबह एक जो ये मिसफायर हुआ उसके राउंड की आवाज भी सुनाई दी। तो पुलिस जो है वो बहुत सारी जो डिटेल्स हैं जो गोविंदा के परिवार से मिल रही है या गोविंदा से मिल रही है उससे भी वो वेरीफाई करना चाहेगी, और इसीलिए वो आस पड़ोस के लोग वहाँ पे कोई सिक्योरिटी वहाँ पर थी या नहीं, उनके जो नौकर हैं घर में, इनसे भी पूछताछ की जा सकती है। लेकिन जो बताया जा रहा है उस वक्त घर पर कोई मौजूद नहीं था जब ये घटना हुई, तो आखिर लोग कहाँ पर थे और ये किसने क्या कोई चश्मदीद इसका था या नहीं, इसको लेकर के भी फिलहाल पुलिस ने अपनी शुरुआती जांच शुरू कर दी है। तो अभी तक क्या परिवार वालों ने कुछ कहा राकेश, या जो घर पर चश्मदीद मौजूद थे क्या उनकी तरफ से कुछ कहा गया सार्वजनिक तरीके से? जी बिल्कुल, अब तक जो आधिकारिक तौर पर परिवार की तरफ से कोई जानकारी सामने नहीं आई, लेकिन जो जानकारी जो उनसे बेसिक जो पूछताछ पुलिस ने की उसमें उन्होंने ये बताया कि उन्हें ये जानकारी जो है कैसे गोविंदा के कॉल से और अस्पताल प्रशासन से मिली, जिसके बाद वे अस्पताल पहुंचे। फिलहाल डॉक्टरों ने पुलिस और परिवार दोनों को बताया है कि उनकी अभी फिलहाल ताजा हालत क्या है। हालांकि इस पर अभी तक कोई मीडिया बुलेटिन या कोई आधिकारिक बयान जो अस्पताल की तरफ से जारी नहीं किया गया।